बहुत से लोग आजकल मुझसे पूछते हैं कि इतनी शदीद सर्दी और लाहौर में स्मॉग के मौसम में हम नज़ले, ज़ुकाम और इन्फ्लेमेशन से कैसे बच सकते हैं। तो इससे बचने का बहुत ही एक छोटा सा टिप है कि आप सुबह शाम जो है आप एक हल्दी का कावा बना के पी सकते हैं। अदरक का कावा आपको फ्लू से बहुत ज़्यादा रोकता है। और मैं आपको रिक्वेस्ट करूँगी कि आप यखनी, देसी मुर्गी की यखनी आप एक दफ़ा दिन में ज़रूर लाजमी पिएँ। उसके अंदर आप प्याज डालें, उसके अंदर आप अदरक लहसुन डालें, दालचीनी डालें आप उसके अंदर, और फिर उसके बाद उसका एक अच्छा सा कप बना के आप सुबह शाम पी सकते हैं, या कम से कम दिन में एक दफ़ा लें तो आप नज़ले, ज़ुकाम और इन्फ्लेमेशन से बच सकते हैं।